फ्रेंड्स, ये सेकंड पार्ट है सेकंड लेसन का, और इसमें मैं आपको बताऊंगा डायोड किस तरह से चेक करना है और करंट किस तरह से चेक करते हैं। अभी जो चीज़ मैं यूज़ करने वाला हूँ या डायोड की रेंज में यूज़ करने वाला हूँ। ठीक है, डायोड की रेंज के लिए मैं आपको डायोड कैसे चेक करते हैं ये बता रहा हूँ। 4148 सबसे पहले तो आपको समझ में आना चाहिए डायोड के निशान होते हैं जो, उसके हिसाब से इसकी कैथोड और एनोड पता चलेगा आपको। यहाँ पर जो काला निशान दिख रहा है इस साइड में, ठीक है, ये काला निशान ये बताता है कि ये कैथोड है, मतलब नेगेटिव पॉइंट है। अगर रिंग बिना वाला एरिया है वो एनोड है। ठीक है, सो अब हम चेक करेंगे। देखिए, एनोड के लिए रेड प्रोब और कैथोड के लिए ब्लैक प्रोब। ठीक है, इसमें ये रीडिंग बताएगा, ओके, और दूसरी तरफ नहीं बताएगा। तो अब हम चेक कर लेते हैं मीटर क्या बता रहा है ये। ठीक है, तो यहाँ ये रीडिंग बता रहा है 635। ओके, नॉर्मली ये मीटर और इस मीटर में थोड़ा फ़र्क रहेगा। ये पॉइंट में रीडिंग बताएगा वो मीटर जो महंगा है, और ये रीडिंग बताएगा 627। तो ये अंदाज़ा आपको लेना पड़ेगा इस मीटर को यूज़ कर रहे हैं तो आप, कि ये कितना बताता है। ठीक है, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं 624 बता रहा है एक दिशा में। ये फॉरवर्ड बायस मोड में हम चेक कर रहे हैं। रिंग के हिस्से को नेगेटिव दिया है और रिंग बिना वाले हिस्से को हमने प्लस दिया है। अब हम उल्टा कर देते हैं, यहाँ पर रिंग वाले हिस्से को प्लस दे रहे हैं, तो यहाँ नहीं बता रहा है, तो ये शॉर्ट नहीं है। इस तरह से हम डायोड चेक करेंगे। दोनों तरफ अगर जो बताता है इस तरह से, तो ये शॉर्ट बताएगा, तो वो चीज़ आपको बदलनी पड़ेगी। तो यहाँ पर ये जो डायोड है सही है। अभी हम दूसरे प्रकार का डायोड ले लेते हैं और उसमें रीडिंग दिखाएंगे आपको कि क्या बतानी चाहिए। दूसरे प्रकार का डायोड ले रहे हैं, इसके ऊपर वैल्यू जो लिखी हुई है SB560, ये रेक्टिफायर में यूज़ होता है। और ड्राइवर जो हम आउटपुट लेते हैं ड्राइवर का, LED ड्राइवर का, उसमें भी हम यूज़ कर सकते हैं ये SB560। सो इसे हम कैसे चेक करेंगे वो मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर रिंग वाला हिस्सा है, ये कैथोड हुआ नेगेटिव, और बिना रिंग वाला हिस्सा जो है एनोड है, मतलब प्लस। कैथोड मीन्स ब्लैक एंड एनोड मीन्स। हम चेक कर रहे हैं मीटर पे इसकी क्या रीडिंग बता रहा है। सो मैंने डायोड की रेंज में रखा हुआ है। पहले वाले डायोड में आपने देखा था 630 के करीब बता रहा था। ये वाला डायोड फॉरवर्ड बायस में कितना बताता है, तो ये 204 बताएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है आपको देखने के लिए। रेक्टिफायर के जितने भी डायोड होंगे जो कि आउटपुट रेक्टिफायर होते हैं, जो SMPS के आउटपुट में लगे होते हैं, वो 200 के आसपास की रीडिंग बताएंगे, 200 से 300 के आसपास। ठीक है, अगर जो आप 400 या 600 की रीडिंग देख रहे हैं तो वो गर्म होकर ख़राब हो जाएगा। इसकी जो वोल्टेज ड्रॉप है ये एक्चुअली आपको आगे पॉइंट लगाना पड़ेगा। ये 0.2 की रीडिंग बता रहा है। ठीक है, मैं अभी आपको बता देता हूँ एक्चुअली हमारे मीटर में जो हम ये महंगा मीटर यूज़ करते हैं उसमें डायोड की रेंज पे कितना बता रहा है ये। पर अभी ये डायोड की रेंज में जो 203 204 बता रहा था, ये पॉइंट में बताएगा 0.203। ठीक है, तो आपको पॉइंट लगाना पड़ेगा। जब आप लिखते हो वैल्यू तो पॉइंट में लिखना आप। ठीक है, 0.204 का वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस दिस डायोड, मतलब फॉरवर्ड बायस में इस डायोड के अक्रॉस में 0.204 का वोल्टेज ड्रॉप दिखेगा। 205 बता रहा है, तो ये 0.205 का वोल्टेज ड्रॉप है। ठीक है, अगर जो वोल्टेज में आपको लेना है तो ये 0.2 लिखना है आपको, वोल्टेज का ड्रॉप अक्रॉस फॉरवर्ड बायस रेंज। ठीक है, हमने जो फॉरवर्ड बायस में ये डायोड को रखा हुआ है, फॉरवर्ड बायस का मतलब ये होता है कि नेगेटिव को हमने नेगेटिव काला दिया है, पॉजिटिव को हमने पॉजिटिव दिया है। तो ये मैंने निकाल दिया और आप देख रहे होंगे कि मैंने इसे उठा के इसी जगह पे रख दिया है, लेकिन कोई जगह टच नहीं होना चाहिए फ्यूज़। सिर्फ हमने ओपन करके एक पिन से हटा दिया इसे। तो ये अभी सीरीज़ में हम चेक कर सकते हैं। करंट कभी भी सीरीज़ में चेक किया जाता है, इनपुट यहाँ पर और आउटपुट यहाँ पर। ये मैंने DC रेंज रखी हुई है, यहाँ आप देख सकते हैं मैंने फ्यूज़ ओपन किया हुआ है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें जो वोल्टेज है एक तरफ आ रहा है और एक तरफ नहीं आ रहा होगा, बिकॉज हमने फ्यूज़ को ओपन कर दिया है। यहाँ 11.6 वोल्ट बता रहा है, ओके, और फ्यूज़ की दूसरी तरफ कोई वोल्टेज नहीं है। ठीक है, 0.4 0.5 वोल्ट जो बता रहा है।
वो पीएफ पे चार्ज है जिसका बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अभी वोल्टेज को बंद कर दिया है यहाँ पहुँचने से। अब हम करंट का यूज़ करेंगे चेक करने के लिए इस टिकॉन बोर्ड का करंट कितना है। और अगर जो शॉर्टिंग है तो शॉर्टिंग चेक करने का तरीका भी यही होगा। मीटर को करंट में रखा हुआ है और प्लस वायर को आपको इस साइड रखना है और ध्यान ये रखना है कि आपकी माइनस प्रोब कॉमन में ही रहे। और ये जो वोल्टेज वाली रेंज से आपको ये रेड वायर को निकाल के 10 एम्प्स में रखना है और डायल को भी 10 एम्प्स में रखना है। अगर जो आपने इस पोजीशन में रख के डायल को वोल्टेज की रेंज में रखा तो आपका मीटर ख़त्म हो जाएगा। तो आपको ख़ास ध्यान रखना है। ये मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि ये सस्ता मीटर है, ये टाइम नहीं देगा आपको, पहली बार में ये ख़राब हो जाएगा। तो आपको ख़ास ध्यान रखना है कि ये 10 एम्पियर में रहे और ये लाल प्रोब 10 एम्पियर की रेंज में रहे, ठीक है। खास देख कर लगाना है। अब मैं यहाँ करंट के लिए प्लस वायर इनपुट एंड पे जहाँ से वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, 12 वोल्ट इन हो रहा है और आउटपुट एंड मुझे यहाँ पर है जो फ्यूज़ की दूसरी तरफ। मैं टच करता हूँ और चेक करता हूँ कि करंट कितना बता रहा है ये। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बता रहा है 130 मिली एम्पियर, ठीक है, 130 मिली एम्पियर। अभी मैं मिली एम्पियर में चेक करूँगा इसे। सो ये सिर्फ 10 एम्प्स के लिए मिली एम्पियर की जो रेंज है वो इसमें है, ओके। और मिली एम्पियर में आपको डायल रखना है, ठीक है। 10 एम्प से हटा के 200 मिली एम्पियर यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ वोल्टेज एंड मिली एम्पियर के लिए बीच वाला है, ठीक है, पॉइंट। सो अभी मैं चेक कर रहा हूँ इसमें 130 मिली एम्पियर बता रहा था, क्या अभी मिली एम्पियर में कितना बता रहा है? तो ये बता रहा है 142 मिली एम्पियर। तो इसको चेक करने का सही रेंज जो होगा वो होगा ये रेंज में, ठीक है। अगर जो एम्पियर ज़्यादा है तो आप 10 एम्प्स यूज़ कर सकते हैं। एम्पियर ज़्यादा कब होगा? जब शॉर्ट सर्किट कंडीशन में। शॉर्ट है जब, तब आपको 10 एम्प्स में रखना है वायर को भी इसमें। अभी मैंने मिली एम्पियर की रेंज आपको चेक करके बताई कि मिली एम्पियर की रेंज में किस तरह से चेक करना है। तरीका वही रहेगा, प्लस वायर इनपुट एंड पे, माइनस वायर को आपको टच करना है उस पॉइंट को और रीडिंग देखनी है, ठीक है। तो ये रीडिंग ठीक है। अगर जो ये 2 एम्प्स बताता है या 4 एम्प्स बताता है तो वो शॉर्ट सर्किट कंडीशन है, ओके। अभी हाँ आपने देख लिया कि ये रेंज कितनी बता रहा है, 140 मिली एम्पियर, ओके। आपको अगर जो शॉर्ट सर्किट करंट देखना है तो मेरा एक वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है, उसके ऊपर आई बटन में आप देखेंगे कि शॉर्ट किलिंग मेथड में मैंने बताया हुआ है 4.7 एम्पियर बता रहा था वो शॉर्ट सर्किट कंडीशन, और हमने शॉर्ट सर्किट रिमूव करने पर वो 217 मिली एम्पियर हो गया था। सो दोस्तों ये था सेकेंड पार्ट ऑफ सेकेंड लेसन। ये पूरा हो गया है सेकेंड लेसन। अब थर्ड लेसन में मैं आपको बताऊंगा ट्रांजिस्टर किस तरह से फंक्शन करता है, और कोशिश करूंगा कि ट्रांजिस्टर और मॉसफेट एक ही लेसन में पूरा हो जाए। अगर जो नहीं होता है तो उसके भी पार्ट बन सकते हैं, या लेसन 3 में लेसन 4 में जाएगा वो मॉसफेट का, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि एक ही पार्ट में बन जाए। तो लेसन 3 का इंतज़ार कीजिए जिसमें मैं ट्रांजिस्टर और मॉसफेट